कितनी भी पुरानी खांसी है, जुकाम है या बुखार है, इस काढ़े को पीने के बाद एकदम ठीक हो जाने वाली है। तो उसको बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे पैन में थोड़ा सा पानी। इसके बाद आपको चाहिए थोड़ा सा गुड़। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो आप इसमें शक्कर डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने ली है 2 हरी इलायची, इनको कूट लीजिएगा ताकि इसके एक्सट्रैक्ट अच्छी तरीके से डाइल्यूट हो जाए। इसके बाद अब हमें चाहिए थोड़ा सा अदरक। अदरक को आप कद्दूकस कर सकते हैं या कूट कर डाल सकते हैं। अदरक इसमें मस्ट है डालना। इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे थोड़ी सी हल्दी। अब हमें इसमें यहाँ पर कच्ची हल्दी का यूज करना है। अगर आपको कच्ची हल्दी नहीं मिलती है तो आप सब्जी में जो हल्दी डालते हैं वो भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इनको मिक्स कर दीजिएगा और कम से कम 5 मिनट के लिए इसको बॉईल होने दीजिएगा। उसके बाद हम इसमें एक और इंग्रेडिएंट ऐड करने वाले हैं जो कि बहुत पावरफुल है। अब हम इसमें ऐड करेंगे सिनेमन पाउडर। अगर आपके पास दालचीनी की स्टिक है तो आप वो भी डाल सकते हैं, दालचीनी का पाउडर भी डाल सकते हैं। बस हमारे इतने से इंग्रेडिएंट हैं और आपकी खांसी एकदम गायब होने वाली है। इसको कम से कम 10 मिनट बॉईल होने दीजिए ताकि आपने जितना पानी लिया है वो हाफ हो जाए और अब आपका कफ सिरप बनकर तैयार है। दोस्तों, मैं इस चैनल पे बहुत ही नेचुरल रेमेडीज आपके साथ शेयर करती हूँ, आपकी हेल्थ से रिलेटेड, आपके स्किन केयर, बॉडी से रिलेटेड। तो नए नए वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक जरूर कर दीजिएगा क्योंकि आपके लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है। बाय बाय एवरीवन, लव यू ऑल।